हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप देख रहे हैं टेक्निकल या मैं अंकेश। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं, मैंने माइक मंगाया है फ्लिपकार्ट से। उसके बारे में आज मैं आपको बताऊंगा, जो काफ़ी कम रेट में मैंने मंगाया है। मेरे इनकम के हिसाब से मंगाया है। आगे हो सके तो मैं अच्छा माइक मंगाऊंगा दोस्तों, लेकिन ये भी बहुत अच्छे माइक हैं, काम चलाने के लिए बहुत अच्छे माइक हैं और काफ़ी भी अच्छे हैं। तो मैं आपको माइक दिखाता हूं दोस्तों। ये रहा मेरा माइक, मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है। ये देखिए फ्लिपकार्ट, मेरा फ्लिपकार्ट से मैंने ये माइक मंगाया है और काफ़ी अच्छे माइक हैं। मैं इसे फाड़ता हूँ दोस्तों। और ये रहा डब्बा, इस डब्बे में माइक आया है और ये माइक का मतलब डिटेल्स वगैरह इसमें दिया हुआ है। और ये रहा, इस एड्रेस पे डिलीवरी चार्ज वाले आते हैं देने के लिए। ये रहता है QR कोड, इसे स्कैन करके इसके बारे में भी रहता है। और इसके अंदर एक और चीज रहता है, इसके अंदर मेरा बिल भी आता है। तो इसी में दोस्तों इसके पाछे ही बिल दे दिए हैं। यहाँ पे बिल दिए हैं, ये पे देखिए, ये पूरा पेज है। तो मैं इसे मोड़ के जैसे था मैं इसे इस तरह आता है और इस तरह इसमें यहाँ पे लगा रहता है। मैं इसे यहाँ पे लगा देता हूँ, ये देखिए। तो मैं इसे लगा दिया और मैं अब इसे खोल के दिखाऊंगा। अगर आप भी इसे लेना चाहते हैं तो फ्लिपकार्ट पे सर्च कर लीजिएगा, आपको कहीं से भी सर्च करना है। ये मत सोचिए कि मैं आपसे इनकम करने के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप वहीं से खरीदिए। मुझे उससे कोई अति नहीं है दोस्तों। आप जहाँ से भी खरीद सकते हैं, अमेजोन से ले सकते हैं, फ्लिपकार्ट से ले सकते हैं या कोई और वेबसाइट से आप ले सकते हैं। मैं तो फ्लिपकार्ट से मंगाया हूँ, ताकि इस पे फ्लिपकार्ट पे ज़्यादा विश्वास हो चुका है मुझे, क्योंकि मुझे जल्द मिल जाता है। 2 दिन में प्रोडक्ट ऑर्डर करने पे मिल जाता है, इसलिए मैं ज़्यादा। और अमेजोन से करता हूँ तो लगभग 4 दिन 5 दिन लगा देते हैं, चाहे ज़्यादा दाम का हो चाहे कम दाम का हो। चाहे आप 20,000 के ले रहे हैं चाहे 500 रुपया के ले रहे हैं, वही 5 दिन लगाएगा। और इसमें फ्लिपकार्ट में चाहे 200 का हो या 100 का हो, चाहे 50 रुपया का हो, चाहे 20,000 का हो, हम यहाँ पे 2 से 3 दिन में आ जाते हैं दोस्तों। ये बिहार है, बिहार में मुंगेर जिला 2 से 3 दिन में पहुँच जाता है, काफ़ी फास्ट है। तो मैं इसे माइक निकाल लेता हूँ दोस्तों। ये रहा माइक, मैं इसे खोल के दिखाता हूँ और इससे कुछ वॉइस आपको रिकॉर्ड करके भी दिखाऊंगा दोस्तों। ये रहा माइक, तो मैं अब इसे लगाता हूँ। मैं यहाँ पे तो आपको ट्राई करके दिखा देता हूँ। तो मैं इसे बेसिकली मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ और मैं इसे मोबाइल में कनेक्ट करता हूँ। तो इस तरह मोबाइल में कनेक्ट हो गया। तो दोस्तों मोबाइल में कनेक्ट हो गया। तो दोस्तों मोबाइल में कनेक्ट हो गया। आपको कुछ आप वॉइस चेंज नज़र में आएंगे दोस्तों, और काफ़ी अच्छे आएंगे। बिजली थोड़ा कड़क रहा है, बारिश हो रहा है, और उसका भी थोड़ा कुछ बैकग्राउंड वॉइस ले लेंगे। और दोस्तों काफ़ी अच्छे माइक हैं काम चलाने के लिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे हैं। मानता हूँ उसका थोड़ा तार जो है लगभग इतना बड़ा है, 2 हाथ का है। ये 5 फीट का कितना होता है ये मुझे अभी मालूम नहीं है। इसमें इतना 2 आपको मिल जाएंगे लंबे तार, काफ़ी दूर से आप भी ले सकते हैं। आपको लग रहा है कि आपको लगता होगा कि मेरे पास मोबाइल में रिकॉर्ड हो रहा है, लेकिन मैंने मोबाइल 2 हाथ दूर रखा हूँ मोबाइल को। तो काफ़ी अच्छे मोबाइल हैं दोस्तों, आप इसे मोबाइल काफ़ी अच्छे हैं। फ्लिपकार्ट से मैंने ये माइक मंगाया है। आपको ये वॉइस इससे काफ़ी अच्छे मिलते होंगे और वॉइस भी मेरा बढ़ गया होगा। तो काफ़ी काम चलाने के लिए आपको दोस्तों काफ़ी अच्छे ये माइक है, आप इसे ले सकते हो। और फ्लिपकार्ट पे सर्च कीजिए माइक, और कम से कम दाम वाले आप परचेज कीजिए। और इसका आपको दाम बताता हूँ दोस्तों इसका दाम है 243 रुपये, 27 रुपये इसके कुछ लेते हैं दोस्तों इसका, ठीक है दोस्तों। 243 रुपया में आ जाएगा। इसका 193 रुपया या 210 रुपया कुछ इसी तरह दाम होता है। 30 रुपया डिलीवरी चार्ज लेते हैं, क्योंकि 500 से आप अगर फ्लिपकार्ट या अमेजोन या कोई अगर वेबसाइट पे मंगाएंगे तो उसका डिलीवरी चार्ज लगेगा।
अगर आप फ्लिपकार्ट से मंगाना चाहते हैं 500 से ज़्यादा आप अगर लेते हैं तो आपको कोई डिलीवरी चार्ज नहीं लगेगा। और 500 से आप नीचे मंगा रहे हैं तो 30 रुपया 20 रुपया प्रोडक्ट के हिसाब पे आपको डिलीवरी चार्ज बांध देते हैं। तो दोस्तों आज के लिए यही रहा, आज का सीन बस यही है भाई। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको बिकम यूट्यूबर का कॉपी दिखाते हैं, तो कुछ फन हो जाए दोस्तों अगले वीडियो में। आप लोग दिल से सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और नेक्स्ट वीडियो के लिए मेरा इंतजार कीजिए। थैंक यू सो मच दोस्तों, लव यू।